अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 3 चीज़ें एट द सेम टाइम में कैसे इंस्टॉल करना है। मैजिस्क मैनेजर, डॉल्बी एटम्स, वाइपर, तीनों चीज़ें कैसे इंस्टॉल करना है ये वीडियो में मैं बताऊंगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। इसका फ़ायदा आपको ये होगा कि जब कभी भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा सडनली आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। एंड अगर कि आपका बूट लोडर अनलॉक नहीं है तो वो भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से देख कर आप अनलॉक कर लो। चलिए स्टार्ट करते हैं। अबाउट फ़ोन, सिस्टम अपडेट, रिबूट तो दिखा देंगे। जैसे आप रिबूट ना करोगे आपका फ़ोन सडनली TWRP में चला जाएगा एक 10 सेकंड में। देख सकते हैं मेरा फ़ोन TWRP में आ चुका है। इंस्टॉल में जाना है आपको। इंस्टॉल में जाने के बाद आपने जिप कहाँ रखी है वहीं से इंस्टॉल कर लो। मैंने डाउनलोड में रखा है जिप फाइल, वहीं से इंस्टॉल कर लूँगा मैं। मैजिस्क को क्लिक करना है और स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश करना है। जैसे ही आप फ्लैश करोगे अब थोड़ा सा टाइम वेट लेगा इंस्टॉल होने के लिए मैजिस्क। देख सकते हो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है मैजिस्क। उसके बाद आपको क्या करना है, बैक करना है। बैक कर और डॉल्बी एटम्स कहाँ पर रखा है उसको भी इंस्टॉल कर लेना है आपको। बैक मैंने मी शॉप में रखा है, आप जाएं, आपने जहाँ कहाँ रखा है वहीं से इंस्टॉल कर लो। और लेज़ी फ्लैशर कंपलसरी आपको फ्लैश करना है, लेज़ी फ्लैशर भी। देख सकते हो इंस्टॉल हो रहा है डॉल्बी। देख सकते हो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है डॉल्बी भी। उसके बाद आपको ये तीनों की चीज़ मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहीं से जाकर आप डाउनलोड कर लो। और कंपलसरी अपने इंटरनल स्टोरेज में रखना है ये तीनों चीज़ें आपको। लेज़ी फ्लैशर भी, स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश करना है लेज़ी फ्लैशर को भी, क्योंकि आप ये लेज़ी फ्लैशर से फ्लैश नहीं करोगे तो आपका फ़ोन बूट लॉक में फंस जाएगा, ऑन ही नहीं होगा फ़ोन आपका। उसके बाद आपको रिबूट करना है, रिबूट सिस्टम। जैसे रिबूट सिस्टम करोगे मी UI का लोगो दिखेगा, यहाँ पे कुछ टाइम मिलेगा 5 सेकंड्स के बाद डायरेक्टली आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो आपका फ़ोन ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद मैं दोनों चीज़ें इंस्टॉल ऑलरेडी कर चुका हूँ, मैजिस्क मैनेजर और Viper4 एंड्रॉयड। देख सकते हो मैजिस्क में जाना है आपको। वहाँ जाने के बाद आपको यहाँ वाइपर इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पर सर्च करना पड़ेगा। यहाँ पर डाउनलोड्स में यहाँ वाइपर टाइप करना होगा आपको। Viper4 एंड्रॉयड बोलकर टाइप करोगे तो आ जाएगा वाइपर भी यहाँ पर। गाइस साउंड कोई ज़बरदस्त साउंड आ रहा है। मैंने जब से इंस्टॉल किया है बहुत ज़बरदस्त है। आप यूज़ करो और मुझे कमेंट में बताओ कैसा लगा आपको ये। देख सकते हो वाइपर की बहुत सारी सेटिंग्स है वाइपर की है, आप जैसा चाहे उसको साउंड इस्तेमाल में ले सकते हो आपको। गाइस अगर ये वीडियो में अगर कि आपको कुछ भी प्रॉब्लम दिख रही है प्लीज़ मुझे कमेंट में बताओ, क्योंकि अगर कि आप बताओगे तो मैं इम्प्रूव करूँगा नेक्स्ट टाइम वीडियो में। अगर कि जो प्रॉब्लम्स दिख रही है आपको, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस।